घर में जब अचानक से मेहमान आ जाते हैं और हमारे पास बहुत सारा सामान अवेलेबल नहीं होता तो हमें समझ नहीं आता क्या बनाया जाए। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शिल्पी एंड वेलकम टू फूड्स एंड फ्लेवर्स। आज मैं आपके लिए लाई हूँ सूजी और बेसन, सिर्फ 2 चीज़ों से बनने वाले बहुत ही टेस्टी से स्नैक, जिसको आप कभी भी बनाएं आपको हमेशा बहुत पसंद आएंगे। तो आइए देखते हैं इनको कैसे बनाया जाता है। इसको बनाने के लिए हम यहाँ पर लेंगे आधा कप सूजी, नॉर्मल रवा है जिससे हम हलवा बनाते हैं, आधा कप बेसन, इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, इसको हल्का सा मिक्स करेंगे और अब हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक बैटर बनाएंगे। तो पहले थोड़ा पानी डालेंगे जिससे कि इसमें लम्स ना आए, और अब हम इसमें सारा पानी डाल देंगे। तो यहाँ पर मैं 1.5 कप पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ। ये देखिए बिल्कुल तैयार है और आइए अब हम इसको कुक करेंगे। इसको पकाने के लिए मैंने यहाँ पर एक पैन लिया है, नॉन स्टिक पैन लें कोशिश करके। हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा तेल, बहुत ज़्यादा नहीं, करीब 1 टीस्पून। जैसे ही तेल हल्का सा गर्म होगा हम इसमें डाल देंगे आधा टीस्पून जीरा, आधा टीस्पून अजवाइन, आधा टीस्पून राई, 1 लाल या हरी मिर्च जो भी हो आपके पास कटी हुई, इसमें डालेंगे थोड़ी सी हींग, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, इसमें डालेंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट 1 टेबलस्पून। इन सभी को अच्छे से भून लेंगे और अब हम इसमें डाल देंगे अपना मिक्सचर जो कि पहले हमने बनाया था बेसन और सूजी का। गैस की आंच को हम तेज़ कर देंगे और अब हम इसको अच्छे से चलाएंगे करीब 2 से 3 मिनट तक, और आप देखेंगे बहुत तेज़ी से जो है वो थिक होना शुरू हो जाएगा। तो ये देखिए जैसे ही हमारा जो बेसन है वो थिक होना शुरू होगा हम इसमें डाल देंगे ये चिली फ्लेक्स, 1 टीस्पून धनिया पाउडर, 1 टीस्पून अमचूर पाउडर या आप लेमन जूस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आधा टीस्पून गरम मसाला, 1 टेबलस्पून या 2 टेबलस्पून भरकर महीन कटा हरा धनिया। इन सभी को बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्सचर को एकदम थिक हो जाने देंगे। ये देखिए थोड़ी देर में आप देखेंगे कि हमारा मिक्सचर कुछ इस कंसिस्टेंसी का हो गया है कि इसने जो है कढ़ाई के साइड्स छोड़ने शुरू कर दिए हैं। हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसको एक प्लेट में निकाल के बिल्कुल ठंडा हो जाने देंगे। बैटर अब हमारा ठंडा हो चुका है, तो हल्का सा गर्म है, एकदम ठंडा नहीं हुआ है, ल्यूक वार्म कहना चाहिए इसको। हम हाथों में हल्का सा तेल लगा के इनको ग्रीस करेंगे और बैटर लेंगे और इसके हम छोटे छोटे रोल्स बनाएंगे। आपको जिस भी शेप का बनाने का मन करे आप बनाएं। ये देखिए इस तरह से मैं छोटे छोटे से रोल्स बनाऊंगी ताकि जब भी आप इसको सर्व कर पाएँ तो पूरा एक कोई खा पाए। तो ये देखिए इस तरह से मैंने थोड़े रोल्स तैयार कर लिए हैं और आइए अब मैंने फ्राई करेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं हमने तेल भी गर्म कर लिया है और थोड़ा हाई टेम्परेचर है तेल का, इसमें लो टेम्परेचर पे नहीं करेंगे। हम इन रोल्स को डालेंगे, काफ़ी हमने चपटे बनाए हैं तो हम इसको शैलो फ्राई कर रहे हैं, आप चाहें तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं। इतना तेज़ गर्म ना कर देते कि आपके कटलेट्स जो है वो जल ही जाएँ, तो मीडियम हॉट रखना है तेल को। तो ये देखिए जैसे ये थोड़ी सी सिक जाएंगे हम इनको पलट देंगे, उलट पलट कर सेकेंगे जब तक कि एकदम गोल्डन ब्राउन और क्रिस्प ना हो जाए। तो ये देखिए एकदम तैयार है, एकदम क्रिस्प और मज़ेदार। ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगा। अगली बार आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।